हम प्रेम करते कहाँ हैं अपने आप से? प्रेमी को तो बहुत अच्छा सुंदर ऊंचा उपहार दिया जाता है ना। आपने अपने आप को कभी उपहार दिया? चूंकि हम अपने आप से प्रेम नहीं करते, इसीलिए हम अपने अनुभवों से कुछ सीखते नहीं। हम एक ही गड्ढे में 100 बार गिरते हैं। जो आदमी अपने आप से प्यार करेगा वो कहेगा गड्ढे में गिरने का अनुभव हो तो गया एक बार, अब उसी गड्ढे में दोबारा क्यों गिरूं? मेरे लिए अच्छा नहीं है, मैं खुद से प्यार करता हूं, मैं उस गड्ढे में दोबारा नहीं गिरूंगा। अब पूछिए ना, आप एक ही गलती रूप बदल बदल के 100 तरीकों से क्यों दोहराते हो? क्योंकि आपको स्वयं से प्रेम नहीं है। कोई यहाँ बैठा है जो अपनी हस्ती की सच्चाई नहीं जानता। हाँ, आप उसे छुपाते हो, ढोंग करते हो, अलग बात है, पर दिल ही दिल में सब जानते हैं ना